Hi guys, welcome to Insights IS. How are you all? Hope all are doing great and all are safe and healthy. Today we will analyze what should be the perfect Insta strategy for qualifying CSAT paper. Okay, so although as we know that CSAT paper is just qualifying in nature, however in recent years it is observed that many students mostly from non-science background scored very well in GS paper, but they could not qualify the CSAT paper. This itself explains the importance of CSAT. So guys, through this video we will discuss what should be our perfect approach to qualify this paper, and we will also discuss in detail the important areas from where UPSC asks questions frequently from 2011 to 2019, because in 2011 CSAT paper is included, and we'll also see why UPSC added this paper and what is the role of CSAT paper in UPSC. Okay, so let's start. Okay, now first we will see what is CSAT paper. The full form of CSAT paper is Civil Services Aptitude Test. By this paper, UPSC checks your mental ability, reasoning, analytical ability. Okay, and this is, as we know that this is only in qualifying in nature. There are total 80 questions and total time 120 minutes. If we see 2019 paper, then we can find that from 80 questions, 48 questions are asked from aptitude and reasoning section only, and remaining 32 questions are asked from reading comprehension. Okay, so you can see here 40% questions are from aptitude and 23% questions are from reasoning and 37% general reading comprehension. This is the basic idea of CSAT paper. Now by this we can understand the changing trend of UPSC for CSAT paper. Here we can easily understand the questions from basic enumeracy and general mental ability, and then starting in 2011 it was like this, and now it's increasing. Every year it's increasing. So the questions from these topics are increasing continuously, and you can see about reading comprehension, decision making and DI. You know, DI part ko mostly log ignore kar dete hain, because starting mein DI part ko thoda sa kam pucha gaya and beech mein bilkul hi delete kar diya gaya. Yahan pe aap dekh sakte hain DI nahi hai, but again repeat ho gaya hai 2018 and 19 mein. So aap DI part ko ignore nahi kar sakte. DI part ko bhi hum next lecture mein bahut acche se detailing uski karenge and bahut acche se usko understand karenge. Now we will see how CSAT is different from other exams. You know, in the market there are a lot of materials are available for banking, SSC, CAT and MAT. So students kya karte hain, banking SSC ke materials lete hain jo unki practice books market mein available hai, and wahan par aptitude and reasoning ke questions hote hain aur wahan se wo practice karna start karte hain. But aapko yahan par samajhna hoga, because CSAT is totally different from this banking and SSC exams. In banking, as we know that there are two types of exams, banking two types ke exams ko conduct karwati hai, like clerk and PO. So inka demand, jo inki calculations par rehta hai, inki questions, the questions asked from for banking exam totally based on calculation level. Okay, so yahan par calculation hame bahut achhi karni hoti hai aur calculation bahut fast honi chahiye, kyunki aapko banking mein wahi karna hai. In SSC, you know, लेवल वन और लेवल टू दो एग्जाम्स होते हैं उसमें, एंड उसमें भी टोटली टॉपिक्स चेंज होते हैं फ्रॉम सी सेट. कुछ मैच करते हैं बट उनका स्टैंडर्ड एंड उनका लेवल एंड उनका जो क्वेश्चंस का वे होता है टोटली डिफरेंट होता है. एसएससी में भी क्या होता है कि ट्रिग्नोमेट्री को बहुत ज़्यादा कवर करते हैं, ट्रिग्नोमेट्री वो भी 11th एंड 12th की कवर करते हैं, एंड ट्राइंगल एरिया को भी कवर करते हैं. ओके, फॉर कैट एंड मैट दे मोस्टली फोकस ऑन इंग्लिश, एंड इसमें क्या होता है, इसमें हमें प्राइवेट जॉब के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड हियर दैट सीसेट पेपर इज नॉट जस्ट लाइक यू नो जस्ट सिमिलर विद बैंकिंग एंड एसएससी एंड कैट एंड मैट पेपर्स. ओके, नाउ वी विल सी डिमांड ऑफ सीसेट पेपर. एज वी नो दैट इन 2011 सीसेट पेपर इज एडेड बाई यूपीएससी, एंड बिफोर दिस यू नो 150 क्वेश्चंस का जीएस पेपर ही होता था ओनली, एंड इसी पेपर में ही 15 टू नियरली 16 क्वेश्चंस वर आस्क्ड फ्रॉम जनरल मेंटल एबिलिटी. सो
उसके पहले बिफोर 2011 यू नो सी सैट एक पेपर नहीं होता था, एंड इसके पहले भी 15 to 16 क्वेश्चंस एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग पे पूछे जाते थे जो कि उसी पेपर में ऐड होता था. बट 2011 में सी सैट पेपर ऐड हुआ, एंड इसके थ्रू यू नो डिमांड क्या थी और यूपीएससी को क्या चाहिए. एक्चुअली क्या है कि आफ्टर क्लियरिंग यूपीएससी यू नो यू गाइज विल बी डीसी. सो वॉट इज द रोल ऑफ डीसी इन पब्लिक? पॉलिसी मेकिंग एंड डिसीजन मेकिंग. एंड फॉर दीज यू नो दीज आर द टू मेन एरियाज. सो बाई एंड थ्रू सीसेट पेपर मेंटल एबिलिटी, एनालिटिकल एबिलिटी, लॉजिकल रीजनिंग एंड दैट ऑल आर चेक्ड थ्रू सीसेट पेपर. सो यू नो जो सीसेट पेपर में एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग के क्वेश्चंस आते हैं वो बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन पे बेस्ड नहीं होते. रीजनिंग बेस्ड, एनालिटिकल बेस्ड एंड डेटा इंटरप्रिटेशन बेस्ड रहते हैं क्वेश्चंस. आपको वो कवर करने होते हैं. टू अंडरस्टैंड डिमांड ऑफ सीसैट वी विल यू नो डू ब्रीफ एनालिसिस ऑफ 2019 सीसैट पेपर. इसके थ्रू हमें ये पता चलेगा कि क्वेश्चंस कहाँ से सबसे ज़्यादा आए हैं और कितने क्वेश्चंस आए हैं एंड व्हाट आर द मोस्ट इम्पोर्टेंट एरियाज. लेट्स सी इन 2019 पेपर एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट एरियाज हैं एंड जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस ले गए हैं वो यहाँ पर सारा कुछ मेंशन है. नंबर सिस्टम के 2 क्वेश्चंस आए हैं, परसेंटेज के 4. एक्चुअली परसेंटेज एक टॉपिक ऐसा है जो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है अदर टॉपिक्स में भी. इसमें बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो दूसरे टॉपिक को हेल्प करते हैं. अगर आपको फर्स्ट लेवल ही क्लियर नहीं है, सपोज़ आपको परसेंटेज अच्छे से नहीं क्लियर है, देन आप प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर सकते. ओके, एंड सिमिलरली अगर आपको एवरेज एंड रेशियो प्रोपोर्शन बहुत अच्छे से नहीं आता है तो आप आगे के क्वेश्चन पर स्टक हो जाओगे. रीजनिंग के भी बहुत सारे टॉपिक्स कवर करे गए हैं, बहुत सारे टॉपिक्स से क्वेश्चंस आए हैं. क्यूब से 2, कैलेंडर से 2, वेन डायग्राम से 4, पजल से 4, डायरेक्शन सीरीज, क्लॉक्स एंड ब्लड रिलेशन. देर आर सम इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स इन सी सैट पेपर. एक्चुअली जब हम 2011 टू 2019 का एवरी ईयर का जब हम डिफरेंट डिफरेंट चार्ट देखते हैं तो हमें एक एनालिसिस मिलती है कि कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जहाँ से एवरी ईयर यूपीएससी क्वेश्चंस पूछता है एंड फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस वहाँ उस एरिया को कवर कर रहे हैं एंड उस एरिया से क्वेश्चंस लिए जा रहे हैं. तो पहले हम उनको मेजर टॉपिक में रख करके उनको पहले हम सॉल्व करेंगे. उनकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. ओके, सो उनकी प्रैक्टिस हम एनसीईआरटी से भी कर सकते हैं एंड उनकी प्रैक्टिस हम अदर रिसोर्सेज से भी कर सकते हैं. सो नंबर सिस्टम में जैसे क्वेश्चन आते हैं HCF, LCM, ओके, इस पे बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं. बेल्स पे बेस्ड क्वेश्चंस, बेल्स के मोस्टली क्वेश्चंस में हमें एचसीएफ या एलसीएम फाइंड करना होता है. डिपेंड करेगा टाइप ऑफ क्वेश्चंस कैसा है. सेटिंग अरेंजमेंट स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होता है कि वो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ एंड साउथ बहुत अच्छे से सेटिंग अरेंजमेंट नहीं कर पाते हैं. उसमें 3-4 स्टेटमेंट्स होते हैं, उनकी 2 or 3 स्टेटमेंट्स क्लियर हो जाते हैं बट जब वो 4 फिट करते हैं तो फिट नहीं होता है. उसकी शॉर्ट ट्रिक्स भी हैं एंड वैसे भी आप क्वेश्चंस की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो. वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट लेक्चर. एवरेज एंड परसेंटेज, ये इस टॉपिक से एवरी ईयर 1 या 2, 2-3 से क्वेश्चंस आते ही आते हैं. एंड एवरेज परसेंटेज, जैसा मैंने अभी पिछले अभी बोला है कि परसेंटेज आपका बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए, क्योंकि आप परसेंटेज क्लियर होने के बाद आपका प्रॉफिट लॉस टॉपिक बहुत ईजिली हो जाता है. वेन डायग्राम कवर करता है सिलोलेज में. वेन डायग्राम से एवरी ईयर 2-3 क्वेश्चंस आते ही आते हैं. सिलोलेज में का टॉपिक भी, अगर आपको वेन डायग्राम क्लियर है तभी आप सिलोलेज में के टॉपिक को भी कवर कर पाएंगे. सिलोलेज में स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस आते हैं. ए बी, 1 फॉलोज, 2 फॉलोज, 1 or 2 फॉलोज, नीदर 1 nor 2, ऐसे करके इसमें क्वेश्चंस आते हैं, स्टेटमेंट्स होते हैं, वो आपको क्लियर करने होंगे. बट उसके लिए आपको वेन डायग्राम बनाना आना चाहिए और आपको ये क्लियर इसके कंसेप्ट जो होते हैं वो क्लियर होने चाहिए. मिक्सचर एंड एलिगेशन से एवरी ईयर 1 क्वेश्चन आता ही आता है एंड ये टॉपिक मोस्टली स्टूडेंट्स को थोड़ा सा टफ लगता है. सिमिलरली रेशियो प्रोपोर्शन एंड ब्लड रिलेशन, कुछ शॉर्ट ट्रिक्स होती हैं ब्लड रिलेशन को सॉल्व करने के लिए. लाइक दिस, प्लस डे नोट फॉर मेल, माइनस
फॉर फीमेल एंड लाइक दिस वी कैन ड्रॉ अ ट्री डायग्राम, जिससे हमें ये क्लियर हो जाता है एंड ब्लड रिलेशन के टॉपिक को एंड ब्लड रिलेशन पे बेस्ड जो क्वेश्चन होते हैं बहुत ईजिली हम उसको क्रैक कर सकते हैं, बहुत ईजिली हम उसको सॉल्व कर सकते हैं. ओके, नाउ वी विल सी वॉट शुड बी द प्रॉपर अप्रोच फॉर सॉल्विंग एप्टीट्यूड क्वेश्चंस. इफ यू आर नॉट वेरी मच कॉन्फिडेंट इन सॉल्विंग बेसिक प्रॉब्लम्स लाइक बॉडमस रूल, बेसिक एससीएफ एलसीएफ क्वेश्चंस, क्वेश्चंस बेस्ड ऑन फ्रैक्शंस, डेसिमल क्वेश्चंस, ओके, देन फॉर दिस यू हैव टू प्रैक्टिस फ्रॉम 6th to 8th एनसीईआरटी. ओके, आप 6th, 7th, 8th की एनसीईआरटी लेंगे और उसमें से भी आपको बहुत स्पेसिफिक जो चैप्टर हैं जैसे नंबर सिस्टम, परसेंटेज, एवरेज, लाइक दिस, है ना, आप वहाँ से क्या करेंगे उसकी प्रॉपर एक्सरसाइज आप सॉल्व करेंगे, देन आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा. बट आपको यहाँ से स्टार्ट करना ही पड़ेगा बिकॉज दीज बुक्स आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट फॉर सॉल्विंग बेसिक प्रॉब्लम्स. एंड इफ़ यू आर हैविंग गुड होल्ड ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट्स, योर मैथ्स इज गुड, एंड सो यू नीड नॉट टू डू लॉट ऑफ प्रैक्टिस, बट यू हैव टू यू नो यूज शॉर्ट ट्रिक्स व्हेन यू सॉल्व योर एप्टीट्यूड क्वेश्चंस. So these are the basic approach from where you can start your preparation. Now we see why short tricks are used in solving questions and its importance. As we know that in CSAT paper total it's a 2 hours paper, so total minutes are 120 and total questions are there 80. When you will divide for each question you will get 1.5 minutes. Okay, and as we know that in 2019 paper there were around 48 questions were asked from only aptitude and reasoning section. Okay, and nearby 50% questions from 48, you will get 24 to 25 questions में short tricks का हम बहुत easily use कर सकते हैं. So जब हम short tricks का use करेंगे so it will solve within 30 to 40 second. Okay, so by using short tricks you can save your time and you can use this time in lengthy questions, in reading comprehension, in other section also. Okay, now what should be our approach for solving CSAT questions? CSAT paper ke questions ko solve karne ke liye aptitude and reasoning ya reading comprehension ke liye hum kya dekhenge ki last 9 years के क्वेश्चंस पेपर के हम एनालिसिस करेंगे. इसमें हम एक फॉर एवरी ईयर के लिए अलग अलग के लिए हम एक अलग अलग चार्ट बनाएंगे जिससे हमें ये पता चलेगा कौन से एरिया से कितने क्वेश्चंस लिए गए हैं एवरी ईयर, एंड उनको हम पहले फोकस करेंगे. एंड सपोज आपने एवरेज के का एक टाइप का क्वेश्चन लिया एंड उसी पे बेस्ड आप 2-3 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे, देन आपका एवरेज टॉपिक क्लियर हो जाएगा. ओके, सो फर्स्टली यू हैव टू डू रिविजन ऑफ 9 years लास्ट ईयर पेपर्स एंड आप वहाँ से अपनी प्रैक्टिस को स्टार्ट करेंगे. देन हमारे जो हम लोग टेस्ट पेपर प्रोवाइड कराते हैं उसमें ही एक टू टाइप्स के टेस्ट सीरीज आर देयर, सब्जेक्ट वाइज एंड टेक्स्ट बुक बेस्ड. इन बोथ केसेस यू विल गेट अ 12 CSAT पेपर जो बहुत अच्छे से फ्रेम करे गए हैं, वहाँ से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिसमें बहुत डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस एक साथ एक्यूमुलेट किए गए एंड सारे टॉपिक को कवर किया गया है. कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जैसा मैंने अभी पिछले भी अभी डिस्कस भी किया था कि परसेंटेज एंड नंबर सिस्टम, प्रॉफिट लॉस, एवरेज, रेशियो प्रोपोर्शन, ऐसे चैप्टर्स को आप 6th to 8th NCERT को ले सकते हैं. उससे आपके बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा. थोड़े हाई लेवल के भी क्वेश्चंस आपसे बहुत इजीली बन जाएंगे. बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स हैं EPFO, ACEPF विच आर कंडक्टेड बाई द UPSC itself. सो यहाँ से भी कुछ क्वेश्चंस रिपीट हो जाते हैं एज इट इज़ विदाउट चेंजिंग इवन डिजिट्स. सो आप लास्ट 2 to 3 years के पेपर्स लेकर के वी कैन डू अ प्रैक्टिस. So this will also be a great approach for solving and for qualifying CSAT paper. Now this was the analysis of CSAT paper and hope this all will help you
in generating a basic idea of CSAT paper. Thank you all. Stay tuned and stay happy.